गुड आफ्टरनून, नमस्कार। मेरा नाम कृति वढेरा और आप हमें देख रहे हैं पीएम ई विद्या के चैनल नंबर 9 पर। ये जो सेशन है ये स्टैंडर्ड 9th में पढ़ने वाले सभी बच्चों के लिए रहेगा। ज्योग्राफी का एक चैप्टर डिस्कस करेंगे आपके लिए यहाँ पर। पॉपुलेशन नाम का जो चैप्टर है उसको यहाँ पर आज डिस्कशन में आपके लिए लेकर आया गया है। और जो एक्सपर्ट आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं, मैं आप सभी से इंट्रोडक्शन कराना चाहूँगी, डॉक्टर निधि सिंह का, CIT NCERT से। वी वेलकम यू डॉक्टर सिंह फॉर टुडेज सेशन। थैंक यू। And before we start with today's geography session, viewers, I just want to tell you that if you have any kind of suggestions or questions, then please do let us know. You can dial on a toll-free number to tell us. Number would be 8800440559. And you, if you wish to send the email address, if you wish to send the email and suggestions, you can mail it on the email IDs flashed on your screens. And we are proud that India assumed the G20 presidency and is actually leading G20's leader summit in 2023 for the first time in the nation, a country deeply committed to democracy and multilateralism. And with leading this G20 leader summit, India will be finding the true pragmatic global solutions. And by doing so, it is actually going to be a history in its form. And by doing so, we are truly manifesting the true spirit of Vasudev Kutumbakam, or the world is one family. So let us begin with today's geography session. I welcome you again, Dr. Singh. So what's special for today's geography session for Standard 9 students? Thank you, Kriti, and good afternoon, everyone. And it is a pleasure to be here with you people, everyone. And today we are going to discuss about class 9th geography textbook, and the chapter is chapter 6, that is population. So we all know that we have been talking about population, ki population bahut zyada ho gaya hai, and now abhi jo hamara latest figures hain population ke, wo hame ye darshate hain, dikhate hain ki India will replace China, aur China se bhi zyada population hamara by the end of 2023 ho jayega. So we have a huge, we are a huge country with huge population. So abhi kafi zyada jab hum internationally discuss karte hain at various platforms, jab hamare honorable prime minister ya fir hamare koi bhi jo representative hai hamare country ke jo internationally hame represent karte hain ya jo bhi discussions hote hain usme we talk about population dividend. So since we have such a large population, एंड पहले तो जैसे ह्यूमन रिसोर्स भी कहते थे और हमारा जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसको HRD मिनिस्ट्री भी कहते थे कि ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट जो है वो डेवलपमेंट मिनिस्ट्री. तो ह्यूमन जो पॉपुलेशन है वो एज अ रिसोर्स भी उसको कंसिडर करते हैं. हालांकि इस पर बहुत ज़्यादा डिस्कशंस भी हुए हैं, बट येस वी हैव अ लार्ज ह्यूज पॉपुलेशन एंड नाउ वी विल बी रिप्लेसिंग चाइना इन टर्म्स ऑफ द नंबर ऑफ पॉपुलेशन दैट वी हैव. सो लेट अस डिस्कस अबाउट पॉपुलेशन, एंड दिस इज वन ऑफ द चैप्टर्स इन क्लास 9 NCERT's टेक्स्ट बुक. और इसमें आज हम जानेंगे कि पॉपुलेशन, हम क्यों पॉपुलेशन की पढ़ाई करते हैं, व्हाई इट इज इम्पोर्टेंट टू स्टडी अबाउट पॉपुलेशन. देन वी विल आल्सो डिस्कस कि पॉपुलेशन ग्रोथ क्या है एंड व्हाट हैज बीन द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पॉपुलेशन इन इंडिया. सो लेट अस स्टार्ट एंड वी विल बी इनवाइटिंग क्वेश्चंस इन बिटवीन. And if we are or at the end, as the anchor will suggest. So let us start. So why do we study populations? ये बहुत important है कि हम पढ़ते क्यों हैं population के बारे में. So population जो है बहुत important element है social studies का, and वो it acts as point of reference for other elements. जैसे हम किसी और element की study करते हैं तो उसमें point of reference वो की तरह act करता है, and we derive significance and meaning. The other elements derive significance and meaning to it. कि जैसे हम population के reference में resources की अगर हम पढ़ाई करते हैं तो population के reference में करते हैं कि resources कितने available हैं. फिर वैसे ही अगर हम किसी चीज़ की बात करते हैं कि हमें इतना कि कोई चीज़ particular चीज़ की हमें इतना amount चाहिए तो किसके reference में चाहिए, population के reference में. या अगर हम कहते हैं कि हमारे पास land की कमी है, या हमारे पास मॉनेटरी या हमारा फाइनेंस जो है हमारे पास इतना कम है या ज़्यादा है, या एलोकेशन करना है, या गवर्नमेंट को कुछ डेवलपमेंटल यू नो इनिशिएटिव्स लेने हैं, प्रोग्राम्स,
तो वो किसके रेफरेंस में होते हैं, वो पॉपुलेशन की, कितना पॉपुलेशन है वहां पे किसी पर्टिकुलर कंट्री में, कहाँ कहाँ डिस्ट्रीब्यूटेड है, कितनी डेंसिटी है, क्या कॉम्पोजिशन है पॉपुलेशन का, उस हिसाब से सारी प्रोग्राम्स जो हैं, पॉलिसीज जो हैं उसके हिसाब से प्रोग्राम्स जो हैं वो सब बनते हैं। ठीक है, तो पॉपुलेशन जो है ये किसी भी दूसरे बहुत सारे जो दूसरे एलिमेंट्स हैं उनके लिए पॉइंट ऑफ रेफरेंस एक्ट करता है। अब फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने रिसोर्स का भी एग्जाम्पल दिया, वैसे ही जब डिजास्टर्स होते हैं, कैलामिटीज होती हैं, तो हम जो कहते हैं कि डिजास्टर मैनेजमेंट करना है या कुछ भी डिजास्टर हो गया, तो वो भी पॉपुलेशन के रेफरेंस में होता है। आप डिजास्टर का डेफिनेशन अगर देखेंगे कि कितना कितनी पॉपुलेशन को वो इफेक्ट कर रहा है, कोई भी हैजार्ड, तो हैजार्ड जो है वो कोई नेचुरल फिनोमेना है, एंड जब वो ह्यूमन बींग्स को इफेक्ट करता है तो उसको डिजास्टर कहते हैं। तो वो ह्यूमन बींग के रेफरेंस में ही, मतलब पॉपुलेशन के रेफरेंस में ही इन सारी चीज़ों का डेफिनेशन, इन सारी चीज़ों का कैरेक्टरिस्टिक्स डिफाइन होता है। सो इसीलिए पॉपुलेशन की स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है। और वैसे ही जब हम ज्योग्राफी में, स्पेशली जब हम डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बात करते हैं, नंबर्स के बारे में बात करते हैं, ग्रोथ के बारे में बात करते हैं और कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में, तो एवरीथिंग इज इन रेफरेंस विद द पॉपुलेशन। तो पॉपुलेशन इज द बेस और द पॉइंट ऑफ रेफरेंस फॉर वेरियस अदर एलिमेंट्स। सो दिस इज व्हाई वी स्टडी पॉपुलेशन, राइट? देन पॉपुलेशन की स्टडी इसलिए भी इंपॉर्टेंट है बिकॉज ह्यूमन बींग्स जो है वो प्रोड्यूसर्स एंड कंज्यूमर्स हैं अर्थ रिसोर्सेज, जो अर्थ सर्फिस पे जो रिसोर्सेज हैं, तो कोई भी रिसोर्सेस है वो प्रोड्यूसर के फॉर्म में या कंज्यूमर के फॉर्म में ह्यूमन बींग्स जो है या जो पॉपुलेशन इन जनरल वो एक्ट करता है, और उसी हिसाब से फिर बाकी चीजें डिटरमाइन होती हैं। तो इसलिए भी पॉपुलेशन जो उसकी स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये हम देखना चाहेंगे कि इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में कि क्या जो है वो इंपॉर्टेंट है। इंडिया जो है 2011 सेंसस में के हिसाब से पॉपुलेशन ऑफ इंडिया इज 1,210.6 मिलियन, एंड दिस ऑक्यूपाई 17.5% ऑफ वर्ल्ड्स पॉपुलेशन। मतलब द शेयर ऑफ इंडियाज पॉपुलेशन इज 17.5% ऑफ वर्ल्ड्स पॉपुलेशन। और अगर हम लैंड एरिया के बारे में रेफरेंस दे के देखें तो इंडिया ऑक्यूपाइज 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स ऑफ लैंड, विच ऑक्यूपाइज 2.4% ऑफ वर्ल्ड्स एरिया। सो कहने का ये तात्पर्य है कि 2.4% ऑफ वर्ल्ड एरिया हमारे पास जो लैंड एरिया वो है इंडिया के पास, बट 17.5% पॉपुलेशन जो है वर्ल्ड का वो हम शेयर करते हैं। दिस गिव्स 2.4% जो है लैंड एरिया वो 17.5% पॉपुलेशन को अकोमोडेट करता है। एंड टू बाई 2023, एज आई टोल्ड यू, द इंडियाज पॉपुलेशन विल बी अराउंड 142.8 करोड़ और 1,428 मिलियन। सो वी विल बी सरपासिंग चाइना एज आई सेड। एंड सम ऑफ द अदर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पॉपुलेशन ऑफ इंडिया इज 2011 सेंसस के हिसाब से उत्तर प्रदेश हैज द लार्जेस्ट अमाउंट ऑफ पॉपुलेशन, विच इज 1.199 मिलियन इंडिया के रेफरेंस में, एंड इट अकोमोडेट 16% और इट शेयर इट अमाउंट्स फॉर 16% ऑफ द कंट्रीज पॉपुलेशन। एंड उसके कंपेरिजन में अगर हम सिक्किम को देखें तो 0.6 मिलियन पॉपुलेशन है सिर्फ यहाँ पे, एंड लक्षद्वीप में और भी कम, जो कि एक यूटी है, यूनियन टेरिटरी, 64,429 ओनली, इतने ही लोग हैं लक्षद्वीप में। सो वी हैव अ ह्यूज पॉपुलेशन इन उत्तर प्रदेश, बट उसके कंपैरिजन में अगर हम देखें तो लक्षद्वीप में सिर्फ ऑलमोस्ट 65,000 पॉपुलेशन इज देयर। सो वी हैव अ ह्यूज डिफरेंस इन पॉपुलेशन। देन ऑलमोस्ट 50% ऑफ पॉपुलेशन ऑफ इंडिया लिव्स इन 5 स्टेट्स, दैट इज उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, वेस्ट बंगाल एंड आंध्र प्रदेश। ये 5 स्टेट्स में 50% ऑफ पॉपुलेशन जो है इंडिया का वो अकोमोडेट, मतलब वो रिसाइड करता है। एंड इस चार्ट में आप देख रहे हैं, दिस इज शेयर ऑफ, इट शोज द शेयर ऑफ डिफरेंट स्टेट्स इन हाउ मच परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन दे हैव इन कंपेयर अकॉर्डिंग टू इंडिया का टोटल पॉपुलेशन के हिसाब से। सो उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, एज आई टोल्ड यू अर्लियर, कि 5 स्टेट्स जो हैं वो 50% ऑफ पॉपुलेशन जो है वो अकोमोडेट करते हैं, रेस्ट ऑफ द स्टेट्स एंड यूटीज जो हैं वो बाकी 50% उसमें पॉपुलेशन आता है। नाउ पॉपुलेशन डेंसिटी की अगर हम बात करें, डिस्ट्रीब्यूशन के बाद डेंसिटी भी इंपॉर्टेंट है, एक मेजर है पॉपुलेशन का।
और इसमें इट मींस डेंसिटी मींस पॉपुलेशन डेंसिटी मींस नंबर ऑफ पर्संस पर यूनिट ऑफ एरिया, यूजुअली स्क्वायर किलोमीटर पे हम लोग मेजर करते हैं. एंड इंडिया इज वन ऑफ द मोस्ट डेंसली पॉपुलेटेड कंट्री. एंड इन 2011 अकॉर्डिंग टू दिस सेंसस, 2011 सेंसस, 382 पर्संस पर स्क्वायर किलोमीटर वॉज द एवरेज पॉपुलेशन डेंसिटी ऑफ इंडिया. एंड देर इज अ वेरिएशन, 1102 पर्संस पर स्क्वायर किलोमीटर डेंसिटी है बिहार की. एंड 17 पर्संस, ओनली 17 पर्संस पर स्क्वायर किलोमीटर है डेंस पॉपुलेशन डेंसिटी अरुणाचल प्रदेश की. सो दिस इज द यू नो वेरिएशन दैट वी हैव. ये आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये इंडिया का डेंसिटी पॉपुलेशन डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन मैप है 2011 सेंसस के हिसाब से. एंड इट शोज द नंबर ऑफ पर्संस पर स्क्वायर किलोमीटर. एंड द ग्रीन स्टेट्स एंड यूटी शो डेंसिटी ऑफ लेस देन 250 पर्संस पर स्क्वायर किलोमीटर. एंड रेड वंस शो द लार्ज हाईएस्ट डेंसिटी, दैट इज 100, सॉरी 1001 एंड अबव पर्संस पर स्क्वायर किलोमीटर. सो वी हैव अ यू नो वैरायटी ऑफ स्टेट्स व्हिच हैव डिफरेंट पॉपुलेशन डेंसिटीज रेंजिंग फ्रॉम 250 पर्संस और बिलो पर स्क्वायर किलोमीटर टू मोर देन 1000 पर्संस पर स्क्वायर किलोमीटर. एंड दिस इज द पिक्चर इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में कि दिस इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन डेंसिटी इन इंडिया. अब नाउ अब इस मैप के हिसाब से अगर हम व्हाट आर द डिफरेंस दैट इंफरेंस दैट वी कैन ड्रॉ. सो द इंफरेंस थ्री थ्री मेन इंपॉर्टेंट इंफरेंस दैट वी कैन ड्रॉ इज द लेस डेंसिटी एरियाज वेयर देयर इज लेस पॉपुलेशन डेंसिटी वी हैव रगेड टेरेन and unfavorable climatic conditions, like we have desert area, we have mountainous area, forested and rugged areas of central India. Then we have moderate density states or UTs with moderate density, and that amounts for Assam and most of the peninsular states. Whereas we have high to very high density of population, and these are the areas of northern plains and coastal areas. सो जहाँ पे फेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं या फिजियोग्राफी है वहाँ पे आपको हाई टू वेरी हाई डेंसिटी पॉपुलेशन मिलेगा. एंड जहाँ पे बहुत रगेड टेरेन है, बहुत फॉरेस्टेड एरिया, वहाँ पे लेस डेंसिटी मिलेगा और उसके बीच में मॉडरेट डेंसिटी वाले इलाके हैं. नाउ विल गो टू व्हाट इज पॉपुलेशन ग्रोथ. पॉपुलेशन ग्रोथ इज द चेंज इन द नंबर ऑफ इनहेबिटेंट्स ऑफ अ कंट्री और टेरिटरी ड्यूरिंग अ स्पेसिफिक टाइम पीरियड, से फॉर एग्जाम्पल 10 ईयर्स, अगर हम लास्ट 10 ईयर्स का लें. और चेंज इज एक्सप्रेस्ड पॉपुलेशन ग्रोथ और चेंज दिस चेंज और ग्रोथ इज एक्सप्रेस्ड इन टू मैनर्स, वन इज एब्सोल्यूट नंबर्स एंड अनदर वन इज अ परसेंटेज चेंज पर ईयर. एंड दिस परसेंटेज चेंज पर एनम और एनुअल ग्रोथ, दिस इज ऑल्सो नोन एज यू नो लाइक परसेंटेज पर एनम एंड एनुअल ग्रोथ रेट. Now we can see the you know you can see the table as well as you know the reference ki 1951 se 2011 mein kaise population growth hua hai India mein. So if you can see the figures, annual growth rate in percentage, you can see that 1981 ke baad se rate of growth started declining and because of declining birth rate. Aur uske baad dheere dheere jo population ka growth rate hai wo kam hua hai. But अब नाउ द क्वेश्चन अराइजेस कि व्हाई पॉपुलेशन ऑफ इंडिया स्टिल इंक्रीज्ड व्हेन रेट ऑफ ग्रोथ स्टार्टेड डिक्लाइनिंग आफ्टर 1981. सो दिस कैन बी अ क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दैट कैन कम इनटू योर माइंड. सो द आंसर फॉर दिस इज इवन व्हेन अ लो एनुअल रेट इज अप्लाइड टू अ वेरी लार्ज पॉपुलेशन इट यील्ड्स अ लार्ज एब्सोल्यूट इंक्रीज. मतलब कि जब हमारे पास ऑलरेडी बहुत ज्यादा पॉपुलेशन है, अगर हम उसमें थोड़ा भी रेट ऑफ ग्रोथ जो है वो कम भी रहेगा, फिर भी जो ओवरऑल पॉपुलेशन जो ग्रोथ होगा वो बहुत ज्यादा होगा. राइट, कि वी हैव ऑलरेडी इतना मिलियंस ऑफ पॉपुलेशन है, उसमें अगर 1% ग्रोथ भी रहे, 1.5% ग्रोथ भी रहे, तो ओवरऑल जो पॉपुलेशन साइज जो होगा इंक्रीज होगा वो बहुत ज्यादा होगा. सो दिस इज द रीजन वाई कि 1981 के बाद दो हमारा ग्रोथ रेट कम हुआ, बट ओवरऑल पॉपुलेशन जो है हमारा बहुत ज्यादा बढ़ता चला गया. नाउ वी विल स्विच ऑन टू प्रोसेसेस ऑफ पॉपुलेशन चेंज और ग्रोथ. अब ये पॉपुलेशन चेंज या ग्रोथ होता कैसे है, तो इसके लिए थ्री मेन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं. एक है बर्थ रेट, एक है डेथ रेट एंड तीसरा है माइग्रेशन. सो बर्थ रेट एज वी ऑल नो नंबर ऑफ लाइव बर्थ्स पर 1000 पर्संस पर ईयर एंड वी मेजर अकॉर्डिंगली. एंड डेथ रेट्स आर नंबर ऑफ डेथ्स पर 1000 पर्संस पर ईयर.
Or migration is movement of people across regions or territories in a particular time period. माइग्रेशन जो है वो इंटरनल माइग्रेशन और इंटरनेशनल माइग्रेशन भी होता है. इंटरनल माइग्रेशन से क्या होता है, देर इज नो चेंज इन द साइज ऑफ पॉपुलेशन. पॉपुलेशन उतना ही रहता है कंट्री का, बस रूरल एरिया टू अर्बन एरिया, अर्बन टू यू नो हायर ऑर्डर अर्बन एरियाज, ऐसे शिफ्ट होता है पॉपुलेशन, माइग्रेशन होता है. देन इट इन्फ्लुएंसेज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन विद इन द नेशन. सो इंटरनल माइग्रेशन विद इन द कंट्री जो है नेशन में, वो पॉपुलेशन का डिस्ट्रीब्यूशन बस इफेक्ट करता है. एंड एंड इट प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन चेंजिंग द कॉम्पोजिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन. नाउ ये सब जो कैरेक्टरिस्टिक्स हुई है, हमने मैंने अभी बताई आप लोगों को पॉपुलेशन में, इंडिया के पॉपुलेशन में क्या क्या डिफरेंसेस होता है, क्या क्या चेंजेस होते हैं, व्हाट आर द इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स, क्या पॉपुलेशन ग्रोथ क्या होता है, एंड हाउ इट, व्हाट आर द फैक्टर्स दैट इन्फ्लुएंस पॉपुलेशन ग्रोथ. दीज आर बर्थ रेट, डेथ रेट एंड माइग्रेशन. एज आई टोल्ड यू, माइग्रेशन कैन बी इंटरनल और इंटरनेशनल. तो ये सब चीज़ें हैं. नाउ अब हम लोग जो एक बहुत इम्पोर्टेंट पॉलिसी से रिलेटेड जो बात है पॉपुलेशन की, दैट इज नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी. एंड यू नो व्हेन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रिकॉग्नाइज्ड दैट द प्लानिंग ऑफ फैमिलीज वुड इम्प्रूव इंडिविजुअल हेल्थ एंड वेलफेयर, द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इनिशिएटेड अ कॉम्प्रिहेंसिव फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम इन 1952. सो 1952 में सबसे पहले नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी आई और एक फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम के तरीके से. और बिकॉज गवर्नमेंट रियलाइज दैट ग्रेजुअली द पॉपुलेशन ऑफ इंडिया इज इंक्रीजिंग, और ये 1952 की बात है, 1981 से फिर हमारा ग्रोथ रेट कम हुआ काफ़ी, बट उसके पहले काफ़ी हाई था हमारा ग्रोथ रेट. सो तब गवर्नमेंट ने रियलाइज़ किया. एंड देन आफ्टर यू नो लॉट्स ऑफ 1952 के बाद बहुत सारे उसमें इम्प्रूवमेंट्स हुए, कुछ सजेशंस हुए, वो इनकॉर्पोरेट हुए. एंड नेशनल पॉलिसी ऑफ 2000 जो है वो निकल के आई. एंड इट इज़ अ पॉलिसी फ्रेमवर्क फॉर इम्पार्टिंग फ्री एंड कंपल्सरी स्कूल एजुकेशन अप टू 14 ईयर्स ऑफ एज, रिड्यूसिंग इन्फेंट मोर्टैलिटी रेट टू बिलो 30 पर 1000 लाइव बर्थ्स, अचीविंग यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन अगेंस्ट ऑल वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीजेस, प्रोमोटिंग डिलेड मैरिजेस फॉर गर्ल्स, एंड मेकिंग फैमिली वेलफेयर अ पीपल सेंटर्ड अप्रोच एंड पीपल सेंटर्ड पॉलिसी. तो ये इसमें कुछ जो बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो हैं कि पॉपुलेशन पॉलिसी जो है हमारी नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी 2000 की, वो फ्री एंड कंपल्सरी स्कूल एजुकेशन को प्रमोट करता है, रिडक्शन इन इन्फेंट मोर्टैलिटी रेट को प्रमोट करता है, देन इट एम्स फॉर अचीविंग यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन एमंग्स चिल्ड्रन, देन डिलेड मैरिजेस फॉर गर्ल्स एंड फैमिली वेलफेयर एंड पीपल सेंटर्ड पॉलिसी जो है ये इसको वे प्रमोट करता है. तो ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट जो फैसेट्स हैं हमारे पॉपुलेशन पॉलिसी की, ये मैंने हाईलाइट किए हैं. एंड कृति, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन देन वी कैन टेक अप. सो डॉक्टर दीदी, आप क्या सजेस्ट करेंगी कि हमारे स्टूडेंट्स को जो 9th स्टैंडर्ड के आज देख रहे हैं इस सेशन को, क्या टिप्स हैं उनके लिए, कैसे याद रखना होगा इस चैप्टर की सब चीजों को? जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे जब एग्जाम्स आते हैं या टेस्ट आते हैं उसमें हमारे पास बहुत एक नाइटमेयर हो जाता है कि हमें कैसे याद करना है. तो बच्चों के लिए यही है, स्टूडेंट्स के लिए, कि बहुत सिंपल और चैप्टर है ये और बहुत इजी है. आप अगर अपने आप को एक पॉपुलेशन की एक यूनिट मान के, एक एंटिटी मान के अगर देखें तो आपको ये चैप्टर बड़े अच्छे से समझ में आ जाएगा. और इसमें जो है आप थोड़ी चीज़ें आपको याद करनी पड़ेंगी कि डेफिनेशन, जैसे कि चेंज क्या, पॉपुलेशन ग्रोथ क्या है, चेंज क्या है, व्हाट इज बर्थ रेट, व्हाट इज डेथ रेट, व्हाट इज माइग्रेशन. बट अब अगर आप उसको डे टू डे लाइफ के कॉन्टेक्स्ट में अगर आप लेके देखेंगे कि जैसे माइग्रेशन, आप भी कहीं, हो सकता है आप लोग भी कहीं से माइग्रेट होके आए हो, या आपके ग्रैंड पेरेंट्स कहीं से माइग्रेट करके आए हो, या फिर आपके घर में से कोई बाहर इंटरनेशनल माइग्रेशन किया होगा, किसी ने कोई बाहर गया होगा, तो अगर आप उस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप एग्जाम्पल्स को लेकर के और डे टू डे लाइफ में एग्जाम्पल्स को लेकर के अगर आप समझने की कोशिश करेंगे तो आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगी. और बहुत डिफिकल्ट चैप्टर नहीं है, सिंपल सा, अच्छा सा, क्रिस्प सा चैप्टर है.
और बहुत याद भी करने की जरूरत नहीं, इसमें रटने की भी जरूरत नहीं, जो हम कहते हैं कुछ फिगर्स जो हैं आपको थोड़े कितना ग्रोथ रेट है, जी, कितना पॉपुलेशन है 2011 के हिसाब से, बस यही चीजें आपको याद करनी होंगी। और उसके अलावा जो आपने बताया कि खुद को एक बेसिक एंटिटी मानते हुए कैसे कम्युनिटी, फिर सोसाइटी, फिर स्टेट, फिर आप कंट्री, एंड और ये मुझे लगता है सबसे आसान तरीका होगा पॉपुलेशन को समझकर और इस चैप्टर को समझने का, क्या कहेंगे? हाँ, बिल्कुल। और अगर हम एक पॉपुलेशन की एक एंटिटी खुद को माने कि इंडिया का पॉपुलेशन है, उसमें वी आर आल्सो कंट्रीब्यूटिंग इन द पॉपुलेशन, ये जो राइट, इतना मिलियंस ऑफ पॉपुलेशन है, बिलियन पॉपुलेशन, उसमें हम भी एक एंटिटी है, तो उसके बाद हम उसको अच्छे से उस कॉन्टेक्स्ट में अच्छे से हम समझ पाएंगे कि हाउ वी आर कॉन्ट्रीब्यूटिंग इन द टोटल पॉपुलेशन ऑफ इंडिया। और अगर हम उस कॉन्टेक्स्ट में कि हम बर्थ रेट कितना है, डेथ रेट कितना है, तो हम भी हमारे घर में कितने फैमिली मेंबर्स हैं, भाई बहन कितने हैं, कजन्स कितने हैं, उस कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखें तो हमें बहुत अच्छे से चैप्टर समझ में आ जाएगा। और बहुत सिंपल सा चैप्टर है, इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है। जी और बिल्कुल। और देखा व्यूअर्स आपने कि कैसे आज के हमारे एक्सपर्ट डॉक्टर निधि सिंह ने आपको बताया कि आपको बहुत ज़्यादा नंबर्स पे नहीं जाना है, ना ये सोचना है कि भारत जो है वो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा पॉपुलेशन का देश है, पर आप खुद स्वयं को एक सिंपल एंटिटी मानते हुए इस चैप्टर को बहुत आसानी से समझ सकते हैं, अपने आसपास परिवार, अपनी कम्युनिटी से जोड़ते हुए इस चैप्टर को आप समझ सकते हैं। डॉक्टर निधि सिंह आज ज्वाइन करने के लिए इस सेशन को और बहुत आसानी से इस चैप्टर को बहुत अच्छे तरीके से समझाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे। थैंक यू, धन्यवाद। और व्यूअर्स आप कहीं ना जाएं, बने रहें एनसीईआरटी के रिसोर्स मटेरियल के साथ। एनसीईआरटी का एकेडमिक सेशन 2023-24 हैज़ ऑलरेडी बिगन, और अगर आप एनसीईआरटी की बुक्स अवेल करना चाहते हैं तो न्यू दिल्ली में पब्लिकेशन डिवीजन डिपार्टमेंट में आप आकर उसको ले सकते हैं। अहमदाबाद, बेंगलुरु, कोलकाता, गुवाहाटी ऑल्सो यू कैन अवेल दीज बुक्स, एंड इफ़ यू विश टू ऑर्डर दीज बुक्स ऑनलाइन यू कैन लॉग इन टू एनसीईआरटीज ऑफिशियल वेबसाइट एंड यू कैन प्लेस द ऑर्डर। यू विल बी गेटिंग दीज बुक्स राइट एट योर डोर स्टेप विदाउट एनी डिलीवरी चार्ज, एंड इफ यू विश टू रीड द ई वर्जन, द पीडीएफ वर्जन ऑफ दीज बुक्स, यू मे काइंडली लॉग इन टू मोबाइल एप्लीकेशन ऑफ ई पाठशाला, दीक्षा एंड एन सी आर टी, एंड ऑन एन सी आर टीज ऑफिशियल वेबसाइट ऑल्सो ऑल द पी डी एफ वर्जन ऑफ द टेक्स्ट बुक्स आर अवेलेबल। तो कहीं ना जाएं, बने रहें एन सी आर टी सी आई टी के लाइव फोन इन प्रोग्राम्स के साथ। अभी के लिए आपसे विदा चाहेंगे। नमस्कार।